मुर्गा जो अलार्म क्लॉक बन गया। सुबह 5 बजे मुर्गा जोर से चिल्लाया, कुकड़ों को उठ जाओ सब। जंगल का असली अलार्म क्लॉक वही था, टाइम पे सबको जगाता था। लेकिन एक दिन बंदर गुस्सा हो गया, बोला रोज क्यों चिल्लाता है, संडे भी नहीं छोड़ता। अगले दिन मुर्गा सो गया और जंगल का टाइम ही बिगड़ गया। कोई स्कूल गया नहीं, कोई काम पे नहीं गया, सबकी वाट लग गई। तब सब जानवर उसके घर आ गए, भाई प्लीज वापस अलार्म बन जाओ। मुर्गा कूल शेड्स पहन के बोला, पहले एक कॉफी पिलाओ। मॉरल क्या है? जिंदगी में कुछ लोग बोरिंग लगते हैं, पर उनके बिना सब उल्टा पुल्टा हो जाता है, जैसे मुर्गा।